अस्सलाम आज तो वाशिंग मशीन की मोटर वैन कर दसा वाशिंग मशीन की मोटर वैन किदा करी दोस्तों पहले सारे चैनल सब्सक्राइब कर लो बेल बटन बालो ताकि हर वीडियो तक पहुंच सके। मोटर वैन कर तो पहले सब तो पहले देखो सलाड के लिए सलाड है 24 जिहदे 4 सलाड छोटे ने 20 सलाड बड़े ने मुर्गे की कोर नाप करे कोर कितनी है कोर दी हैगी 1.5 इंच जी सलाड की गराई तो दस सलाड की गराई कितनी है सलाद की गराई जी 1.25 इंच सलाद की गराई आ जिन्हों बोर है 2.5 इंच कोर यदि 1.5 इंच आ जरा बोर है बोर है 2.5 इंच ठीक है ना। सलाद की गराई है जी 1.25 इंच असं यार सैट बना लिया सैट बना के रख लिया तो छोटा सिरा अपनी साइड से कर लिया वा बड़ा सिरा उतली साइड से आ गया। ये 1400 चक्कर में मोटर वैन करने लगे असी सब तो पहले तो छोटा सैट पाते थे जरा 4 पेचे पा रहे था छोटा सिरा अपनी साइड से आ गया बड़ा सिरा उतली साइड चला गया एक साइड का यू पा लिया सी तरीके से तो टना करके इस तरीके से टना पा ले दिया ये छोटा सेट पा लिया एक 4 पेज होते ज्यादा चक्कर कितने थे 100 चक्कर कितने पहले छोटे सेट दे इस तरीके से यू पालो दे ऐसे थोड़े टना ला के इस तरीके उत्तर टना यहाँ पालो है पहले एक 4 दी पेज थे दूसरा जरा वा एक 6 दी पेज थे सेट पा रहे थे एक सेट पा लिया हम दूसरा सेट पाते तो दूसरा सेट पा के दस दे दूसरा सेट किस हिसाब से पूरा दूसरा सेट आ गया जो यदा सैट पाना अगे पाना पिछाण नहीं पाना पिछाण पाने सलाड किन्ने पैंदे अगे पाना बंदा सौखा वा सौखे तरीके बंदा रिवाइंड कर लेंदा छोटा सिर्फ ये अपनी साइड से कर लिया एक 4 दी पेज मैं अपनी साइड एक सलाड छड़ के मुड़ के साइड शुरू करना वा उली साइड एक सलाड छड़ देंगे अपने पता लगेगा बड़ा साइड इतने बना छोटा साइड इतने बना तो छोटा साइड पा रहे थे 100 टना कितने ने एक 4 पेज से सेट पा लिया था पहला दूसरा सेट पाने लगे सीधा आधे क्या जरा सलाड अपनी साइड से छड्या होता तो आ सेट ये जाएगा ओन उधरले पासे पाइए सलाड गिन के छड़ने पैंदे कि तो बंदा भुल जाता सलाड किन्ने छड़ने किन्ने नहीं छड़ने अगर पाँदे बंदा सौखा तरीका अगर बंदा जल्दी रिवाइंड कर लेंदा चीज ऐत के थोड़े टन ला लो दियाँ सैट पै गया था सैट के उत्ते पै गया था यू बना के रखा ठीक है ना 2 सैट पै गए ये वाशिंग मशीन की मोटर जी असं रिवाइंड करना है पै गए 4 सैट रनक दे 1 2 3 4 होने से पाने लगे उतले सैट ये उत्ते भी थले भी तो इको टना ने इको नंबर पैदा होंगे इन्होंने ऐतक ने पहले असी यार छोटा सैट पाया जो 100 टना कितने ने दोबारा फिर उस उत्ते सैट पा रहे सी यू बना के रखे इस तरीके सैट सफाई ने बने सैट पो पता नहीं लगता सैट पै जाता वा कहते थोड़े टना ला लो इस तरीके 70-80 टना ला के ना देखो सैट पहला पै गया 100 टना पै गई ना स्कूल जरा एक 4 दी पेज से सैट पै गया जिदा 2 सलाड होंगे एक 4 दी पेज होती है बस पाने लगे एक 6 दी पेज वाला सैट जो कोशिश करेगा पहले यदि जरा छोटा सलाड वो सैट कलर काला करो कि छोटे वाले पासे जल्दी सैट पै जाता वा जो उतली सैट पानी हो तो उन्होंने फिर सैट उल्टा लिया करो क्या जी भैया इस तरीके यू पा लो जो कहता यू पै गया था ये टना वही थले वाले कितने थले भी टना से 100 तो 180 टना कितने उत्ते भी 100 तो 180 टना पाउंड ने जरा तार नंबर का अंदाज है तार नंबर है 26 सिल्वर वही सिल्वर वैर है जी असी इस्तेमाल करने सिल्वर रिवाइंड करने
बहुत जल्दी तो सैट पाना तो फुटा हो तेरे कोल फुटा 2 बार फिर देखो सैट पै गया इस तरीके बाकी रह गया तो बाकी कनेक्शन तो कनेक्शन दस दे कनेक्शन किस हिसाब से करने ठीक है ना अच्छा काटन टेप वगैरह माल ही देख लो एक साइड से हम असं ये कर लेंगे कनेक्शन दस दे कनेक्शन किस हिसाब से करने आ सिरा फड़ लो सब तो पहले आ छोटा सिरा जितो सैटअप शुरू किया मरोड़ी देके छड़ दिता जिदा छोटे च करान दोगे बड़े च करान निकलेगा इतों करान दिता इतों निकलिया आ एक आ छड़ दो 2 आ तीसरा 3 आ बड़ा सिरा आ भी बड़ा सिरा जो भी सिरा तार फाड़ के अगे चलना पिछां आप नहीं चलना पिछां अक्सर कारीगर चलते हैं कई कनेक्शन गलत की खड़े होंगे आ जोड़ लग गया छोटे च करान दिया वड्डे निकले वड्डे चो दिता वड्डे नूं तो विचों वापसी फिर छोटे जा निकलिया जो आप आ सिरा फड़ना वा दोबारा आ सिरा नाल गेन होना वा इनू जोड़ ला गई सिरा फिर नाल गेन होंदा 1 2 दा तीसरा 3 आ जोड़ लग गया जो वड्डे च करान दिता ना भाई इनू करान दिता वापसी तो निकलिया फिर दोबारा जो वड्डे देंगे छोटे निकले छोटे देंगे वड्डे चो निकलेगा करान जो आप छोटा करान दिता दोबारा फिर इतों निकले आया 1 2 तो तीसरा 3 आ जोड़ लग गया था समझो आपने आ 2 सिरे बच गया आ भी छोटा सिरा बच गया आ भी छोटा सिरा बच गया अपने बाले कनेक्शन हो गए बाकी करांगे अंतले कनेक्शन तो अंतले कनेक्शन 10 से मिलता है कनेक्शन किस हिसाब से करने आ 2 सट्टा ने आधे सैट आ रहे आ ਇਹਦਾ छोटा सिरा पा लिया इस तरीके ਨਾਲ छोटा सिरा मरोड़ी देके छड़ दे जो तो आप सैट बनाना शुरू कर दें इतों करान दिता इतों निकले आया 1 आ छोटा 2 का तीसरा बड़ा 3 आ इधर लग गया इस तरीके टाइट करके जोड़ ला दें इनू इस तरीके जोड़ ला देते जो आप इतों करान इतों दिता इतों निकलिया 1 2 3 जो अगे करान दिता वापसी फिर छोटे सिरे जा निकलिया 1 2 आ 3 छोटा छोटा मिलने जाएगा वड्डे ना वड्डा मिलने जाएगा छाप दे तुम आ इधर जोड़ लगा ठीक है जो आप इन छोटे करान दिता दोबारा फिर वड्डे च निकले आया इतों करान दिता छोटे ने वड्डे निकले 1 2 3 फिर छोटे जा निकले 1 2 3 आ जा लगा छोटे ने छोटा जो छोटे करान दिता वापसी फिर आ निकलिया वड्डे चो 1 आ 2 का तीसरा 3 ये कनेक्शन इन्ने औखे नहीं होंगे चीज़ों के सिर्फ बंदा अपनी अक्ल को काम लगे तो बंदा कर लेंदा वा असी तो लिए कार एवं कारीगर होए हैं जिदा तो सानू असी समझा रहे हैं चलो जो किसी भरा का फायदा हो जाएगा आ अपने कनेक्शन हो गए हूँ आ 2 अंदर सिरे बच गए आ 2 बाहले बच गए असी तो ये करते हैं आ 2 सिरे जी मरोड़ियाँ दी दोनों बैठे बना ली आ दोनों एक नंबर जोड़ के मेन बना ली थी इस तरीके कई कारीगर की करते हैं 2 तारा ये बाहर कर लेंगे 2 आ बाहर कर ले तो 2 आ बाहर कर बाहर तारा जोड़ते रहते ये काम गलत आ या 2 तारा इतने निकले तो 2 तारा लोग किसी इतने निकले हुई एवं नहीं होनी चाहिए जो कनेक्शन करने आ 2 सट्टा अद्ध वाला सिरा फाड़ के दोबारा फिर शुरू हो गए तो कनेक्शन बिल्कुल क्लियर सही आ रहा है ठीक है ना जोड़ दिता एक मेन होगी काली या लाल इन ला लो भावें लाल तो काली ला लो आ 2 बैठे से मिला ठीक है ना वीडियो मुकम्मल होगी तो अगली वीडियो फिर